आज इस कहानी का दूसरा पार्ट है। मेरा नाम श्रद्धा है। मैंने जब उस लड़की को वहाँ से निकाला तब वह अधमरी सी हालत में थी। डॉक्टर ने आकर उसको इंजेक्शन दिया और ग्लूकोज भी चढ़ा दिया। अब जब वह लड़की बैटल फील करने लगी तब मैंने उससे पूछा कि आप कौन हो। वह लड़की बताने ही वाली थी कि लेकिन वह लड़की फिर से बेहोश हो गई। डॉक्टर अपना काम करके चले गए। डॉक्टर का कहना था जब उनको होश आएगा तब मुझे बुला लेना। मेरे दिमाग में हजारों सवाल घूमने लगे थे। ये लड़की कौन है और इसको किसने बंद किया है और शीशे के पीछे से ऐसे तहखाना किसने बनाया है। मेरा पूरा शक अमित के ऊपर जा रहा था क्योंकि उसी ने ही ये घर बनवाया था। मैं सोचने लगी शायद अमित ने ही इस लड़की को अपने मतलब के लिए यूज़ किया और उसके बाद इस तहखाने में बंद कर दिया ताकि ये लड़की कहीं जाकर कुछ ना बता पाए। मैं अमित को फ़ोन करके सब कुछ बताना चाहती थी, लेकिन मैंने सोचा जब अमित घर पर आएगा और इस लड़की को देखेगा तब उसको सब कुछ सच बताना ही पड़ेगा। मैं अमित का ऑफिस से आने का इंतज़ार करने लगी और उस लड़की का भी होश में आने का इंतज़ार करने लगी कि वह लड़की होश में आए और मुझे कुछ बताए कि ये सब इस घर में क्या हो रहा है। मुझे तो अमित बहुत ही इनोसेंट लड़का लगता था। मैं तो अमित के भोले भाले चेहरे पर ही मर मिटी थी, लेकिन अमित ने मुझे कितना बड़ा धोखा दिया है। कौन कह सकता है कि इतने भोले भाले चेहरे के पीछे इतना बड़ा खौफनाक आदमी छुपा हुआ है। मेरे दिमाग में ये भी आ रहा था अगर अमित ऑफिस से आया और इस लड़की को देखकर मुझे भी इस तहखाने में बंद कर दिया तो क्या होगा। मैं सोच रही थी कि पुलिस को बुला लेती हूँ और पुलिस को अमित की सारी सच्चाई बता देती हूँ। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। मैं सोच रही थी अगर अमित ने मुझे इस तहखाने में बंद कर दिया तो मेरे आगे पीछे भी कोई नहीं है जो मुझे ढूंढेगा। मैं ये सब सोच ही रही थी कि उस लड़की को होश आने लगा और मैं उस लड़की के नज़दीक गई। मैंने उस लड़की से पूछा अब तुम्हें कैसा लग रहा है। उस लड़की ने बहुत हल्की आवाज़ में कहा हाँ मुझे ठीक लग रहा है। मैंने उससे पूछा तुम्हें कुछ चाहिए। उसने कहा कुछ नहीं चाहिए। उसके बाद मैंने उससे पूछा तुम कौन हो। उसके बाद उसने जो मुझे बताया उस बात को सुनकर मेरे पैरों तले जमीन निकल गई, क्योंकि वह लड़की और कोई नहीं पूजा थी, अमित की पहली पत्नी। मेरे दिमाग में आया इसका मतलब अमित मुझसे झूठ बोल रहा था। उसी ने पूजा को यहाँ छुपा के रखा था और मुझसे झूठ बोल रहा था और दुनिया से भी झूठ बोल रहा था। लेकिन उसने ऐसा क्यों किया। इतने में पूजा ने बताया ये तहखाना मैंने बनवाया था। इस तहखाने के बारे में अमित को कुछ भी नहीं पता है। पूजा ने कहा जब अमित 15 दिन के लिए बेंगलुरु गया हुआ था उसी टाइम मैंने ये तहखाना बनवाया था। ये तहखाना बनाने के पीछे मेरा कोई खास मकसद नहीं था। मेरे दिमाग में ऐसे ही विचार आया तो मैंने बनवा लिया। मैं इस तहखाने में बंद होकर देखना चाहती थी कि अमित मुझसे कितना प्यार करता है। जिस दिन अमित आने वाला था उसी दिन मैंने इस तहखाने में काफ़ी सारा खाने का सामान ले लिया था और खाना बनाने का इंतज़ाम भी कर लिया था। तहखाने के अंदर से बाहर का नज़ारा सब कुछ दिखता है, लेकिन बाहर से इसके अंदर कोई भी नहीं देख सकता है। सबको यही लगेगा कि ये एक शीशा है, लेकिन मैंने तहखाने को इस तरीके से बनवाया था कि अंदर से भी मैं इसको खोल सकती हूँ। उस दिन जब रात तक अमित आया और घर आकर जब मुझे नहीं पाया तो अमित बहुत ज़्यादा परेशान हो गया और मेरे सारे फ्रेंड्स को फ़ोन करने लगा और सारे रिश्तेदारों को भी फ़ोन करने लगा। ये सब नज़ारा मैं अंदर से देख रही थी।
और अमित का बहुत मज़े ले रही थी। मुझे क्या पता था ये मजाक मेरे ऊपर ही भारी पड़ जाएगा। जब इस घटना को 2 दिन हो गए तब मैंने सोचा कि अब मुझे यहाँ से बाहर निकल जाना चाहिए। लेकिन जब मैंने खोलने की कोशिश करी तो तहखाना अंदर से नहीं खुला। मैंने बहुत कोशिश किया उसको खोलने की, लेकिन वह नहीं खुला। मैंने अमित को बहुत आवाज़ें लगाई, अंदर से शीशे को ज़ोर ज़ोर से हिलाया, लेकिन अमित को कुछ भी पता नहीं चल रहा था। अमित भी बहुत ज़्यादा परेशान रहने लगा कि आखिर पूजा कहाँ चली गई। मैं अमित को अंदर से देखती रहती थी। इस घटना को लगभग 1 महीना बीत गया। फिर एक दिन अमित तुम्हें शादी करके यहाँ पर लेकर आया। मैं तुम दोनों को साथ देखकर बहुत दुखी होती थी। तुम दोनों को करीब आते हुए मैं अंदर से देखती रहती थी और मैं अंदर बैठकर रोती रहती थी कि मेरी ही गलती की वजह से मैं यहाँ पर फंस गई हूँ। और अमित ने दूसरी शादी भी कर लिया है। लेकिन एक दिन जब मैं तुम्हें आवाज़ देने लगी तब तुमने उस आवाज़ को सुना और महसूस किया। तब मुझे लगा शायद तुम मुझे सुन सकती हो और मुझे बचा भी सकती हो। जब भी तुम अमित के नज़दीक आती या आईने के सामने बैठकर मेकअप करती, मैं तुम्हें कुछ ना कुछ इशारा देती रहती थी। उसके बाद तुम्हें फील होने लगा कि यहाँ इस आईने के अंदर कोई है और तुम काफ़ी इंटेलिजेंट निकली। तुमने इस तहखाना का राज समझ ही गई। अंदर मुझे अब बहुत घुटन होने लगी थी और मेरे पास खाना भी खत्म हो गया था। लगभग 4 दिन से मैं भूखी थी और 1-2 दिन लेट हो जाता तो मैं तुम्हें जिंदा नहीं मिलती। इसलिए मैंने पूरी कोशिश करी ताकि तुम्हें समझ आ जाए कि इस आईने के अंदर कोई है। पूजा ने कहा, श्रद्धा तुम मेरी सौत जरूर हो, लेकिन अगर तुम इस घर में शादी होकर नहीं आती तो मैं इस तहखाने से जिंदा कभी लौट नहीं पाती। मैं जितना तुम्हें शुक्रिया अदा करूं उतना ही कम है। एक हिसाब से तुम भगवान के रूप में आई हो मेरी जान बचाने के लिए। पूजा की ये सब बात सुनकर मुझे खुशी तो हो रही थी, लेकिन साथ में अमित से दूर जाने का दुख भी हो रहा था। और जो मैं अमित के बारे में उल्टा सीधा सोच रही थी, सब कुछ गलत निकल गया। अमित सच में ही एक इनोसेंट आदमी है जो अपनी बीवी से बहुत प्यार करता है। कुछ देर में अमित आ गया। अमित ने जब पूजा को देखा तो पूजा को गले से लगा लिया और उसके माथे पर किस किया। पूजा को पाकर अमित को खुशी भी हो रही थी और हैरानी भी हो रही थी। फिर मैंने अमित को पूजा की सारी सच्चाई बताई। अमित भी पूजा की इस हरकत पर बहुत ज़्यादा हैरान था। अमित ने पूजा से कहा, आखिर तुमने ऐसी हरकत करी ही क्यों? पूजा की ऐसी हालत देखकर अमित ने पूजा को ज़्यादा कुछ नहीं बोला और उसको रेस्ट करने के लिए बोला। पूजा ने आंखें बंद किया और सो गई। उसके बाद मैंने अमित को खाना दिया और साथ में मैं भी खाने लगी। मैंने अमित को बोला, अब तो मुझे जाना पड़ेगा क्योंकि मैंने तुमसे प्रॉमिस किया था जिस दिन पूजा मिल जाएगी मैं तुम्हारी ज़िंदगी से चली जाऊंगी। मेरी बातें सुनकर अमित भी उदास हो गया, जिससे लग रहा था कि अमित को भी मुझसे बहुत ज़्यादा प्रेम हो गया है। अमित चुपचाप अपने कमरे में चला गया। अमित सोच में पड़ गया कि उसे क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। अमित पूजा को भी नहीं छोड़ सकता था और अमित को मुझसे भी बहुत ज़्यादा प्रेम हो गया था। अमित मुझे भी नहीं छोड़ सकता था। इसी कश्मकश में पूरी रात बीत गई। मैंने सुबह होते ही अपना सामान पैक किया और विदा लेने के लिए पूजा के पास आई। जाना तो मैं भी नहीं चाहती थी,
मैंने पूजा को अपनी प्रॉमिस वाली बात बताई और पूजा से विदा ले रही थी, लेकिन पूजा ने मेरा हाथ पकड़ लिया और कहने लगी, क्या इस घर में दो बहनें नहीं रह सकती हैं? तुम मेरी छोटी बहन की तरह हो। आज जो हमारी ज़िंदगी में हो रहा है उसकी दोषी मैं हूँ, तो उसका खामियाजा तुम क्यों भुगतोगी? तो मेरी आंखों से आंसू बहने लगे और अमित की आंखें भी नम हो गई थी। पूजा चाहती थी हम सब साथ में मिलकर रहें और एक दूसरे से गिला ना करें। अमित भी इस बात को मान गया और हम खुशी खुशी उस घर में रहने लगे और हमने सबसे पहले उस तहखाने को तुड़वाया। हमारी शादी को 3 साल बीत गया। पूजा का एक बच्चा है और मेरा एक बच्चा है और हम लोग अपनी ज़िंदगी में बहुत खुश हैं। हेलो दोस्तों, आप लोगों को ये कहानी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। प्लीज़ सब्सक्राइब मी।